क्या तुम अपनी आंखें खुली रखकर छींक खा सकते हो? 99% लोग फेल हो जाएंगे। जब हमें छींक आती है तो हमारा ब्रेन ऑटोमेटिकली हमारी आंखों को बंद कर देता है। ये एक नेचुरल रिफ्लेक्स है जो हमारी आंखों को हवा और छोटे पार्टिकल से बचाने में मदद करता है। इसीलिए हम छींकते वक्त आंख खुली नहीं रख पाते। अब नेक्स्ट टाइम जब छींक आए तो तुम ध्यान देना कि तुम्हारी आंखें खुली रह सकती हैं। ऐसे ही और मज़ेदार फैक्ट्स के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें।